हॉरर थ्रिलर और सस्पेंस से भरपूर एक मूवी का जिसका नाम है वमानन। तो मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि वमानन नाम का एक आदमी जो अपने परिवार के साथ इस शहर से दूर गांव की ओर जा रहा है, जहां पर वमानन जो कि मूवी का लीड एक्टर है उसने एक घर खरीदा है और वमानन गांव के ही एक गेस्ट हाउस में नौकरी करता है। अब वो अपने परिवार को भी अपने साथ गांव ले जा रहा होता है। रास्ते में अचानक जंगल के बीच उनकी जीप खराब हो जाती है। जब जीप से वमानन का एक साथी जीप चेक करने के लिए बाहर निकलता है तो वो देखता है कि वो सभी लोग कैनई हाउस के बाहर खड़े हो रखे हैं और सभी लोग काफी डरे हुए भी हैं। इस कैनई हाउस का क्या रहस्य है ये हम आगे जान पाएंगे, लेकिन उससे पहले हमें इस घर के बारे में एक फ्लैशबैक स्टोरी दिखाई जाती है कि तकरीबन 20 साल पहले 6 लोगों की एक ही रात में अजीब तरीके से मौत हो गई। वो लोग इसी घर में रहते थे जिसमें एक आदमी जोजमोन, उसकी पत्नी, जोजमोन के माता पिता और उसके 2 बच्चे शामिल थे। जोजमोन दिमागी तौर पर ठीक नहीं था। जोजमैन को अपनी पत्नी के चरित्र पर हमेशा ही शक रहता था। उसे अपनी पत्नी का दूसरे लोगों से बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, इसलिए वो जब भी अपनी पत्नी को किसी पराये मर्द से बात करते हुए पकड़ लेता तो उसको बहुत पीटता। उसकी पत्नी हमेशा रोती रहती थी और अपने पति की मार से तंग आ चुकी थी। जोजमोन की दिमागी बीमारी का इलाज चल रहा था और डॉक्टर ने उसको कुछ मेडिसिन भी दिए थे, लेकिन वो उनको खाता ही नहीं था, इसलिए उस पर कोई भी असर नहीं हो रहा था। अब ये सब देखकर और रोज रोज की मार सहकर जोजमोन की पत्नी ने उसको दूध में मेडिसिन मिलाकर देना शुरू कर दिया ताकि वो रोजाना की मार से बच सके, और ऐसा करने का फायदा भी हुआ और 6 साल तक जोजमोन और उसकी पत्नी के बीच कोई लड़ाई हुई नहीं, ना ही जोजमोन अपनी पत्नी को मारता पीटता था। लेकिन एक दिन जोजमोन ने अपनी पत्नी को मेडिसिन डालते हुए पकड़ लिया और फिर बहुत मारा। साथ ही अपनी पत्नी पर इल्जाम भी लगाया कि मेरी पत्नी मुझे मार डालना चाहती है। इसके बाद गुस्से में आकर जोजमोन अपनी पत्नी के सर पर एक हथियार से हमला कर देता है और उसकी पत्नी उसी वक्त मर जाती है। फिर अपनी पत्नी की जान लेने के बाद जोजमोन का गुस्सा शांत नहीं होता और ये देखकर जोजमोन के माता पिता उसको रोकने आते हैं, मगर जोजमोन उसी हथियार से उन पर भी हमला कर देता है और उन्हें भी जान से मार देता है। अपने माता पिता की जान लेने के बाद भी उसका गुस्सा ठंडा नहीं होता और फिर वो अपने दोनों मासूम बच्चों को ले जाकर घर से बाहर कुएं में फेंक देता है और खुद पंखे पर लटक कर अपनी जान दे देता है। इस तरह उस रात 6 लोगों की मौत हो जाती है। गांव के लोग कहते हैं कि आज भी एक औरत की चीखने की आवाज उस घर से आती है। इस वजह से गांव के लोगों ने कैनई हाउस के करीब जाना ही बंद कर दिया होता है। अगले दिन वमानन अपनी बेटी दुर्गा को कॉलेज में एडमिशन करवाने के लिए लेके जाता है तो प्रिंसिपल उससे पूछते हैं तुम क्या करते हो। वमानन बताता है कि मैं लोटस होम स्टे का मैनेजर हूँ और क्योंकि गेस्ट के मालिक कभी बाहर गए हैं तो मैं खुद ही सभी चीजों को मैनेज करता हूँ और अब मेरी अपनी फैमिली भी यहाँ पर शिफ्ट हो गई है और मैं अपनी बेटी को एक बड़े से कॉलेज में पढ़ाना चाहता हूँ। अब ये सुनने के बाद प्रिंसिपल कहता है कि तुम अपनी बेटी को लेकर कॉलेज आ जाना। फिर वमानन अपने घर की ओर निकल पड़ता है। तभी रास्ते में साजन जो कि एक प्रॉपर्टी डीलर है वो वमानन को मिलता है और उससे कैनई हाउस के बारे में काफी डरावनी बातें बताता है। वो वमानन को वार्न करता है कि तुम्हें कैनई हाउस के बगल में रहने की कोई जरूरत है नहीं, लेकिन वमानन इस बात को सीरियस लेता ही नहीं और ये सारी बातें उसको एक अफवाह लगती है। ये कहकर वो चला जाता है। कुछ दिनों के बाद दुर्गा का कॉलेज में एडमिशन होता है और वमानन की पूरी फैमिली अपने घर की साफ सफाई कर रही होती है क्योंकि वो हाल फिलहाल में ही अपने नए घर पर आए हैं। तभी वहां पर वमानन आता है और एक पालतू कुत्ता भी लेकर आता है। ऐसे ही कुछ दिन फिर बीत जाते हैं और एक दिन वमानन रात में कैनई हाउस के पास से गुजर रहा होता है। तभी उसको कैनई हाउस के अंदर से एक औरत की आवाज आती है। फिर वमानन ये देखने के लिए जब कैनई हाउस का गेट खोलकर अंदर जाता है तो चीखने की आवाज और तेज हो जाती है। फिर वमानन तो वहां से डर के मारे वापस अपनी बाइक की तरफ भागता है और उसे स्टार्ट करके वहां से जाने की कोशिश करता है, मगर उसकी बाइक स्टार्ट होती नहीं और जब वो बाइक को घसीट कर ले जाने की कोशिश करता है तो उसका पांव फिसल जाता है और वो नीचे भी गिरता है। कुछ देर के बाद वमानन घायल होकर अपने घर वापस आता है और उसकी ये हालत देखकर दुर्गा और उसकी माँ बड़ी परेशान हो जाती हैं। इसी दौरान वमानन को ऐसा एहसास होता है कि शायद कोई उसका पीछा करते हुए उसके घर तक आ गया है, लेकिन जब वो अपने अगल बगल देखता है तो कोई भी नहीं होता। अब रात में वमानन को डरावने सपने आने लगते हैं और उसको एक लड़की अपने सपने में दिखाई देने लग जाती है। इधर जब से वो कैनई हाउस से वापस आया है तब से उसका कुत्ता भौंकने लग जाता है। अगली सुबह वमानन पुलिस स्टेशन जाता है और वहां जाकर कंप्लेंट करता है कि मेरे घर के करीब की हवेली में वहां पर एक औरत की चिल्लाने की आवाज आती है। वमानन की बात को सुनकर पुलिस ऑफिसर कहते हैं कि क्या तुमने वहां किसी को देखा, लेकिन वमानन ना में जवाब देता है। तभी पुलिस ऑफिसर अपने साथियों के साथ कैनई हाउस में जाने का फैसला करता है। वमानन भी उनके साथ होता है, लेकिन काफी जांच पड़ताल करने के बाद भी उनको कुछ नहीं मिलता। अगले सीन में हम देखते हैं कि दुर्गा की दोस्त सिंसी अपने बॉयफ्रेंड जीजो से मिलने के लिए दुर्गा के घर पर पढ़ने का बहाना करके घर से अकेले निकल जाती है, लेकिन वो दुर्गा के पास न जाकर जीजो के पास चली जाती है। दोनों छुपकर कैनई हाउस में मिलते हैं।
इधर दुर्गा सिंसी का इंतजार कर रही होती है। अब जब सिंसी और जीजो एक साथ होते हैं तो उन्हें सीटी मारने की आवाज आती है, जिसके बाद जीजो देखता है कि आखिर इस खंडर जगह पर उन दोनों के अलावा कौन है, और वो सिंसी को वहीं रुकने को कहता है। जब जीजो सीटी की आवाज का पीछा करता है तो वो देखता है सफेद कपड़ों में बैठी एक लड़की उसकी तरफ आ रही है और वो जीजो को घसीटने लगती है। इधर पुलिस में फौरन कंप्लेंट की जाती है कि सिंसी सुबह से लापता है। सभी को लगता है कि जीजो और सिंसी भाग गए हैं, लेकिन जब ये बात वमानन को पता चलती है तो उसका शक कैनई हाउस पर जाता है। अगली सुबह दुर्गा अपने बिस्तर से उठती है तो वो अपने सामने का नजारा देखकर शॉक, क्योंकि उसका कुत्ता मर चुका है। फिर वो जोर जोर से शोर करना शुरू कर देती है। तभी वहां पर वमानन और उसकी पत्नी भी आ जाते हैं और वो लोग भी अपने कुत्ते की मौत से काफी दुखी होते हैं। वमानन अपने कुत्ते को दफना देता है, लेकिन अब वो इस रहस्य की खोज करना चालू कर देता है ताकि पता चले कि आखिर ये सब कर कौन रहा है और इसके पीछे का जिम्मेदार कौन है। इसलिए वमानन उसी दिन कैनई हाउस पर जाता है और वहां खोजबीन शुरू कर देता है। वमानन को वहां पर जूते और बैग दोनों मिलते हैं, जिसको देखकर उसे ये साफ जाहिर होता है कि यहाँ पर यकीनन कोई तो आया था और शायद वो सिंसी थी। इसके बाद वमानन फौरन पुलिस स्टेशन जाता है और वहां कंप्लेंट करने जाता है, मगर इंस्पेक्टर वमानन की बातों को झूठ समझकर उसे कहता है कि अगर तुम दोबारा कैनई हाउस गए तो तुम्हें जेल में डाल दूंगा। ये सुनते ही वमानन वहां से चला जाता है। तो पुलिस ऑफिसर फिर अपने कांस्टेबल एटोनी को कैनई हाउस में इन्वेस्टिगेट करने के लिए भेजते हैं ताकि पता चल सके कि वमानन वाकई सच कह रहा है या फिर झूठ। इसके बाद एंटोनी कैनई हाउस में इन्वेस्टिगेट करने जाता है और वहां उसको बैग और जूते मिलते हैं, जिसे उठाकर वो अपनी गाड़ी में डाल देता है और फिर वो वमानन के घर उससे मिलने के लिए आता है। मगर वहां पर बस दुर्गा और उसकी माँ होती है। जहां दुर्गा एंटोनी से कहती है कि मेरे पिताजी तो घर पर है ही नहीं। इसके बाद दुर्गा पुलिस ऑफिसर एंटोनी से सिंसी के बारे में पूछने लगती है तो एंटोनी कहता है कि अभी मुझे कोई सुराग नहीं मिला है और ये कहकर वो वहां से जाने लगता है। मगर जब वो जा ही रहा होता है तभी दुर्गा की नजर सिंसी के बैग और उसके जूतों की तरफ जाती है, जो कि एंटोनी की गाड़ी के पीछे की सीट में पड़े होते हैं। इससे तो ऐसा कुछ जाहिर होता है जैसे एंटोनी किसी साजिश को अंजाम दे रहा हो। अब एंटोनी इंस्पेक्टर को रिपोर्ट करते हुए कहता है कैनई हाउस में मुझे ऐसा कुछ भी नहीं मिला जैसा वमानन ने कहा था। अब इंस्पेक्टर वमानन को बुलाकर कहते हैं कि जैसा तुमने बोला था हमने वैसा ही किया, लेकिन वहां हमें ना ही किसी का जूता मिला और ना ही बैग। इंस्पेक्टर वमानन से कहते हैं कि ये तुम्हारी बहुत ही गलत फहमी है, तुम अपने दिमाग का इलाज कराओ। इस सब के बाद वमानन अपने घर आता है और रास्ते में खुद को कोसता है कि मुझे कैनई हाउस जाना ही नहीं चाहिए था। लेकिन जब वो घर आता है तो दुर्गा उसको एंटोनी की गाड़ी में पड़े हुए सिंसी के बैग के बारे में बताती है। फिर वमानन ये सब सुनकर हैरान हो जाता है और अब उसको ऐसा लगता है कि इस सब के पीछे पुलिस ऑफिसर एंटोनी ही है। थोड़ा और सोचने पर उसे समझ में आता है कि एंटोनी का अगला टारगेट दुर्गा है। अब रात में सोते समय वमानन को एक ख्वाब आता है जिसमें वो देखता है कि कोई दुर्गा के रूम के दरवाजे पर जोर जोर से पीट रहा है और जब दुर्गा उस दरवाजे को खोलती है तो एंटोनी दुर्गा पर हमला कर देता है और तभी झटके से वमानन की नींद खुलती है। अब वमानन का एंटोनी पर शक और बढ़ता जाता है और उसे ऐसा लगता है कि शायद एंटोनी ने सिंसी को अगवा कर लिया है और यहीं से वमानन के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो एंटोनी के बारे में साजन से सारी जानकारी हासिल करने की कोशिश करता है और उसे एंटोनी के बारे में साजन से कुछ जानकारी मिल जाती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि वमानन न्यूज़पेपर पढ़ रहा होता है और उसको पता चलता है कि ग्रेव लुइस नाम आदमी को पुलिस ढूंढने की कोशिश कर रही है, जो कि जेल से भाग चुका है। अब वमानन ये सब देखकर काफी परेशान हो जाता है कि शायद पुलिस भी उसकी और उसकी फैमिली की हिफाजत नहीं कर पाएगी। वमानन का विश्वास पुलिस के ऊपर से उठ चुका होता है क्योंकि पुलिस कभी किसी चीज में सक्सेस नहीं हो पा रही थी और उल्टा वमानन को ही पागल साबित करने की कोशिश में लगी हुई थी। इसीलिए वमानन अपने बहुत ही करीबी दोस्त को कॉल करके बुलाता है क्योंकि अब ये सब उसकी समझ से बाहर हो चुका है और अब उसे एक सहारे की जरूरत है। अगले सीन में दिखाते हैं कि साजन वमानन के पास आता है और उसे बताता है कि एंटोनी किसी लड़की से प्यार करता था, मगर कुछ ही दिनों में उस लड़की का गैंग रेप हुआ और उसको मार दिया गया, जिसके बाद एंटोनी ये सब सह नहीं पाया और दिमागी रूप से पागल हो गया। वमानन तो ये सब सुनकर शॉक हो जाता है और अब वमानन और उसका दोस्त दोनों एंटोनी का पीछा करना शुरू कर देते हैं। एंटोनी भी जंगल की तरफ जा रहा होता है और वहां जाकर एंटोनी एक कब्र को तोड़ने लगता है। ये देखकर वमानन और उसका दोस्त काफी हैरान हो जाते हैं। अब अगले दिन एंटोनी एक लड़की को डेट करता है और उसे बेहोश करके उसी कब्र के पास लेके आता है और यहाँ हम देखते हैं कि एंटोनी के बनाए हुए कब्र के नीचे एक टनल से एक खुफिया रास्ता बना होता है जो डायरेक्ट कैनई हाउस के अंदर तक जाता है। अब एंटोनी उस लड़की को लेकर कैनई हाउस पर जाता है और उस लड़की को जमीन पर लेटाकर 2 कैंडल जलाता है और खुद एक व्हाइट ड्रेस और लंबी बालों वाली विग पहन लेता है। तभी वहां पर वमानन पीछे से आता है और एंटोनी को ये सब करते हुए रंगे हाथों पकड़ लेता है। मगर वमानन एंटोनी से वादा करता है, मैं तुम्हारा ये सीक्रेट किसी को नहीं बताऊंगा, लेकिन उसके बदले तुम्हें मेरी बेटी से दूर रहना होगा। एंटोनी इस बात के लिए राजी हो जाता है। अब एंटोनी वमानन को अपने सारे राज बताता है कि किस तरह मैं डेड बॉडी लाया करता हूँ और उन्हें मारकर उनके साथ क्या करता हूँ। वमानन ने सारी बातें सुनने
के बाद एंटोनी को बेहोश करने की कोशिश करता है, लेकिन एंटोनी वमानन के ये हालचाल पहले ही समझ गया था और अब दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई के दौरान एंटोनी वमानन से बोलता है, मैं तुम्हारी बेटी के साथ भी ऐसा ही करूंगा जैसे मैं बाकी लड़कियों के साथ किया। इस बात पर वमानन को तो बहुत गुस्सा आता है और वो एंटोनी को मारने लगता है, जिससे वो बेहोश होकर नीचे गिरता है। यहाँ हम समझ पाते हैं कि कैने हाउस से जो चीखे की आवाज